الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدعاء مفخ العبادة أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم بزرگو عزیز دوستو دینی اسلامی بھائیو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت پر انتہائی مہربان تھے یہی وجہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں ہر وقت امت کی فکر رہتی تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی موقع ایسا کہ جس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوتا کہ اللہ کی رحمت جوش میں ہے تو آپ اپنی امت کے لیے آسانیاں مانگ لیتے اپنی امت کے لیے بھلائیاں مانگ لیتے اور اللہ رب العالمین سے درخواست کرتے ایسے انداز میں کہ وہ جامع اور مانع انداز ہوتا جس میں دنیا کی ضرورتیں بھی آ جاتی اور جس میں آخرت کی ضرورتیں بھی آ جاتی یہی وجہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں اوتی تو جوامع الکلم مجھے اللہ رب العالمین نے ایسے جامع کلمات عطا فرمائے ہیں جو الفاظ کے اعتبار سے تو مختصر ہوتے ہیں لیکن اپنی وسعت معنی کے اعتبار سے اتنی رکھتے ہیں کہ اس کے اندر یوں کہا جا سکتا ہے کہ دریا کو کوزے میں بند کر دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف مواقع پر مختلف دعائیں سکھلائی ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر بھی بتایا کہ دیکھو فلاں موقع آئے تو اللہ سے کیسے مانگو فلاں موقع آئے تو اللہ سے کیسے مانگو فلاں کیفیت تاری ہو تو اللہ سے کیسے مانگو یہ تمام باتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو سکھلائی انہی باتوں میں ایک موقع سفر کا ہوتا ہے کہ انسان اپنی زندگی میں ایک جگہ سے دوسری جگہ جا رہا ہوتا ہے ایک علاقے سے دوسرے علاقے میں جا رہا ہوتا ہے ایک شہر سے دوسرے شہر میں جا رہا ہوتا ہے ایک ملک سے دوسرے ملک میں جا رہا ہوتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع کے لیے بھی دعائیں سکھلائیں پہلے زمانے میں اونٹوں پر گھوڑوں پر اور خچر پر سفر ہوا کرتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تمہیں سفر درپیش ہو اونٹوں کا سفر ہو گھوڑے کا سفر ہو اور خچر کا سفر ہو تو تم اللہ رب العالمین سے اس انداز سے دعا کرو کہ سبحان الذی سخر لنا هذا وما كنا له مقرنین وانا الى ربنا لمنقلبون کہ پاک ہے وہ ذات جس نے اتنے طاقتور چوپایوں کو ہمارے لیے مسخر فرما دیا گھوڑا انتہائی طاقتور اتنا طاقتور کہ آج کے زمانے میں انجنوں کے پاور کا اندازہ لگایا جاتا ہے یہ کتنے ہارس پاور کا ہے یعنی اس کے اندر کتنے گھوڑوں کی طاقت ہے تو اس گھوڑے کو اللہ رب العالمین نے مسخر فرما دیا اس سے زیادہ طاقتور اونٹ کے ساتھ ساتھ دن تک پیاسا رہتا ہے اور اپنے جسم کے اندر جو پانی اسٹور کیا ہوا ہوتا ہے اسی سے کام چلاتا رہتا ہے
یہ چوپائے مسخر فرما دیے کہ تم ان سواریوں پہ بیٹھ کر یہ مت سمجھو کہ کوئی تم میں کوئی صلاحیت ہے، تم میں کوئی خوبی ہے، بلکہ اللہ رب العالمین نے ان چوپایوں کو تمہاری خدمت کے لیے مسخر فرما دیا، ان کے دماغ میں یہ مطلب بٹھا دیا کہ انسان کی تمہیں خدمت کرنی ہے، اور انسان کو سکھلا دیا کہ تمہیں ان سے کیسے خدمت لینی، اور دعا کے اندر یہ سکھلایا کہ تم یوں کہو کہ سبحان الذی سخر لنا ھذا، کہ پاک ہے وہ ذات جس نے ان چوپایوں کو، ان سواریوں کو ہمارے لیے مسخر فرما دی، سبحان الذی سخر لنا ھذا وما کنا لہ مقرنین، ہم میں طاقت نہیں تھی ان کو سدھانے کی، ان کو قابو میں رکھنے کی۔ اب بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اسلام 1400 سال کے زمانے کے لیے آیا تھا جو گزر گیا، اب اسلام میں موجودہ زمانے کی کوئی رہنمائی کی طاقت نہیں، کوئی صلاحیت نہیں، یہ انسان کی کم علمی اور قرآن سے دوری کا نتیجہ ہے۔ اللہ رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہم کو اگر یہ دعا سکھلائی تو اللہ رب العالمین نے یہ بھی بتلا دیا کہ یہ دعا صرف اس زمانے، جس زمانے میں گھوڑوں، خچر، اونٹوں پہ سفر کیا جاتا تھا، اس زمانے کے ساتھ خاص نہیں ہے، بلکہ موجودہ زمانے میں جب گاڑیوں کا زمانہ آئے گا، جب بڑی بڑی گاڑیوں کا زمانہ آئے گا، جب ہوائی جہاز کا زمانہ آئے گا، جب پانی کے جہاز کا زمانہ آئے گا، اس کے لیے بھی یہ دعا ہے۔ اور اللہ رب العالمین نے قیامت تک کی آنے والی ایجادات، جن ایجادات کی صلاحیت اللہ رب العالمین نے اس انسان کے دماغ میں رکھی اور چیزوں کو مسخر کر دیا، پوری کائنات کو مسخر کر دیا انسان کی خدمت کے لیے، تو اللہ رب العالمین نے اس طرف اشارہ بھی فرما دیا، والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینا، ہم نے گھوڑے پیدا کیے، ہم نے خچر پیدا کیے، ہم نے والخیل گھوڑے پیدا کیے، والبغال اور ہم نے خچر پیدا کیے، والحمیر اور گدھے پیدا کیے، لترکبوها تاکہ تم ان پہ سواری کرو، وزینا اور تمہارے لیے زینت کا باعث بنے، ویخلق ما لا تعلمون، اور آئندہ زمانے میں اللہ رب العالمین ایسی چیزیں پیدا فرما دیں گے جس کا تمہیں شعور ابھی بھی نہیں ہے، آئندہ بھی نہیں ہوگا، وقت کے ساتھ ساتھ اللہ صلاحیت پیدا کر دے۔ تو اس آیت کے ذریعے اللہ رب العالمین نے قیامت تک کی سواریوں کی طرف اشارہ فرما دیا کہ زمین کے اوپر جو سواریاں چلیں گی، آسمان کے اوپر بادلوں پہ فضا کے اندر جو سواریاں چلیں گی، ان کے لیے بھی یہ دعا ہے کہ اس دعا کے ذریعے سے اللہ رب العالمین کی بڑائی بیان کی جا رہی ہے، اللہ کی نعمت کا شکر ادا کیا جا رہا ہے کہ سبحان الذی سخر لنا ھذا، پاک ہے وہ ذات جس نے ان چیزوں کو ہمارے لیے مسخر کر دیا، چاہے وہ گھوڑا ہو، چاہے وہ گدھا ہو، چاہے وہ خچر ہو، چاہے وہ اونٹ ہو، چاہے وہ موٹر سائیکل ہو، چاہے وہ سائیکل ہو، چاہے وہ بڑی گاڑیاں ہو، چاہے وہ بڑے جہاز ہو، ان تمام چیزوں کو اللہ نے مسخر فرما دیا۔ اور اللہ رب العالمین جانتے تھے کہ چونکہ ایک زمانہ ایسا آنے والا ہے جس کے اندر میخیں نکالی جائیں گی اور مختلف قسم کے سوالات کیے جائیں گے، تو اللہ رب العالمین نے جہاں بری اور فضائی نعمتوں کا ذکر کیا تو وہاں اللہ رب العالمین نے بحری نعمت کا بھی ذکر کیا۔ کشتی کا ذکر فرمانے کے بعد اللہ رب العالمین فرماتے ہیں، منہا وخلقنا لکم من مثلہ ما یرکبون، اور ہم اس کے اندر کشتی جیسی اور چیزیں پیدا کریں گے جن پہ تم سواری کرو۔ کشتی کا ذکر فرمایا، اس کے بعد اللہ رب العالمین نے قیامت تک کے سمندری جہاز اور سمندری ٹیکنالوجی کی طرف اشارہ فرما دیا کہ یہ ٹیکنالوجی جب پیدا ہوگی وہ بھی ہماری قدرت کا کرشمہ۔ اور اگر آپ غور کریں تو انسان نے ان اجزاء کو صرف مرکب کیا ہے، باقی انفرادی طور پر ان اجزاء کو پیدا کرنے والے اللہ رب العالمین۔ آپ دیکھیے پرزے جن دھاتوں سے بنتے ہیں اس کے پیدا کرنے والے اللہ تعالیٰ ہیں، زمینوں کے اندر وہ خزانے رکھ دیے،
जिससे गाड़ी की बॉडी बनती है, जिससे चेचेस बनता है, वो तमाम चीजें अल्लाह ने पैदा की। और फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान के दिमाग में ये बात बिठा दी कि तुमको इस तरह करना है। ये जो इंसान के दिल में कोई चीज आती है, दिमाग में कोई ख्याल आता है, वो इंसान रिसर्च करता है तो ये ख्याल भी अल्लाह पैदा फरमाता है। और आपको अगर इसका मुशाहिदा करना है तो आप देखिए कि हम लोग जब पैदा हुए थे उस वक्त मोबाइल फोन नहीं था, उस वक्त कंप्यूटर नहीं था, तो उस वक्त हम लोगों के अंदर वो सलाहियत नहीं थी कि हम उसको यूटिलाइज करें, हमने वो सलाहियत हासिल की। लेकिन आज के ज़माने का बच्चा जिस ज़माने में पैदा हो रहा है, उस ज़माने में मोबाइल भी है, उस ज़माने में कंप्यूटर भी है, लैपटॉप भी है। आप काम करने बैठिए, कहीं फंस जाइए, अपने छोटे से बच्चे को बुलाइए, वो आपको बताएगा ये फाइल इस तरह खुलेगी, ये फाइल इस तरह, जिसको बोलना भी नहीं आता। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ये सलाहियतें वदीअत फरमाते हैं। तो इंसान जब इन चीज़ों को इस्तेमाल करता है तो वो दावा करने लगता है अना रब्बुकुमुल आला, मैं तुम्हारा परवरदिगार हूँ। और वो भूल जाता है कि इंसान की बारीक बारीक जो रगें चल रही है, जिसके अंदर खून दौड़ा रहा है, अल्लाह एक रग को दबा दे तो उल्टी फुल्टी बातें करना शुरू कर दे। तो इंसान को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पैदा फरमाया, और पैदा फरमाने के बाद उससे कहीं ज्यादा ताकतवर चीजों को मुसख़र कर दिया। अभी भी आपने देखा बकरीद के जमाने के अंदर बड़े बड़े बैल आए, बड़े बड़े डांगर आए, और इंसानों ने उसको पिछाड़ा, उसको ज़िबा किया और उसका गोश्त तैयार करके आपको दे दिया। ये सब किसने किया? परवरदिगार आलम। आप देखिए कि एक तरफ बिल्ली चार चार बच्चे दे रही है, कुतिया छः छः बच्चे दे रही है, लेकिन आपको बिल्लियों का अंबार नजर नहीं आएगा, और कुत्तों का अंबार नजर नहीं आएगा, चूहों का अंबार नजर नहीं आएगा। इसके बरखिलाफ बकरी एक या दो बच्चे देती, गाय एक या दो बच्चे देती हैं, लेकिन आप देखिए कि इतना जानवर कि जिस शख्स ने जितनी कीमत का इरादा किया, इतनी कीमत में खरीद के अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौफीक और उसकी मावनत से ले आया। तो ये चीजें कम नहीं हुई, बढ़ गई। अब बाज़ रोशन ख्याल कहते हैं कि जानवरों के इस्तेहसाल है तो उनसे सवाल किया जाए कि बिल्लियों को आप पालते हैं, चूहों को आप पालते हैं, आपको ताज्जुब होगा कि चूहों को भी कोई पालता है। जी हाँ, चूहों को भी लोग पालते हैं, और खच्चर को और दीसगर जानवरों को भी पालते हैं, लेकिन उनकी नस्ल अफजाइश की मिकदार ज्यादा होने के बावजूद तो उसको बका नहीं। इसके बरखिलाफ जानवर थोड़े पैदा होते हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसके अंदर बरकत अता फरमाई। अल्लाह जानते हैं कि किसके लिए कितनी चीज की जरूरत है। तो मेरे अजीज दोस्तों भाइयों, अल्लाह रब्बुल आलमीन के रसूल मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम सबको मुतवज्जे किया कि तुम स्कूटर पे बैठो, तुम साइकिल पे बैठो, तुम मोटरसाइकिल पे बैठो, तुम जो है बड़ी किसी किस्म की स्पोर्ट बाइक के ऊपर बैठो, या तुम कोई सुजुकी पे बैठो, या तुम किसी गाड़ी पे बैठो, या तुम किसी जहाज पे बैठो, तो अल्लाह की कुदरत से गाफिल मत हो जाओ। और इस बात का इस्तेहजार करो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हारे लिए इन चीज़ों को मुसख़र फरमा दिया है, और तुम इस बात का अपनी ज़बान से एतराफ करो कि सुब्हानल्लज़ी सख़्खर लना हादा, पाक है वो ज़ात जिसने इन चीज़ों को हमारे लिए मुसख़र फरमा दिया। वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन, हमें ताकत नहीं थी इनको काबू करने की। وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ, और फिर आखिर में एक जुमला ऐसा कह दिया कि जिस जुमले ने एक बसीरत वाले इंसान के चारों तबक को रोशन कर दिया कि अभी तो तुम एक ऐसे सफर की तरफ जा रहे हो जो सफर खत्म होने वाला है, लेकिन एक सफर और भी आने वाला है जिस सफर से वापसी नहीं है। वो इन्ना इला रब्बिना लमुनकलिबून, कि तुम इस मौजूदा सफर के लिए तो तमाम असबाब मुहैया करते हो, तमाम तदबीरें करते हो और रिकन्फर्म करते हो, और वहां से मालूमात हासिल करते हो कि जिस जगह मैं जा रहा हूं वहां पर मेरे लिए कौन कौन चीजें ऐसी हैं जो मेरे मुआविन साबित होगी, कौन कौन अशखास हैं जो मेरे लिए हमदर्दी का सामान करेंगे, कौन कौन से वसाइल हैं जिनको मुझे हासिल करना है, किन किन तरीकों से मैं उस जगह तक पहुंचूंगा, तमाम चीजों की फिक्र
पहले से की जाती है, तो ये वक्ती सफर की तुम इतनी तैयारी करते हो जिससे तुम्हारी वापसी मुमकिन है, लेकिन एक सफर ऐसा भी दरपेश होने वाला है जिसमें अपने परवरदिगार से मुलाकात होगी, उसके लिए तुम्हें कोई फिक्र नहीं होती। वइन्ना इला रब्बिना लमुनकलिबून, हमको लौट के जाना है अपने परवरदिगार की तरफ। और बकरीद के अंदर कुर्बानी करते हुए हमको ये सिखलाया गया कि एक मुसलमान की शान क्या है, कि इतना बड़ा जानवर अल्लाह ने उसको मुसख़र करके तुम्हारे छुरी के नीचे लिटा दिया, अब तुम वहां पर ये ना कहो कि ये मेरी कुदरत है, ये मेरी कुदरत का करिश्मा है, तुम वहां कहो इन्ना सलाती व नुसुकी व महया व ममाती लिल्लाह रब्बिल आलमीन, मेरा जीना, मेरा मरना, मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरे रोजा, मेरा हज, मेरा ज़कात, सब कुछ परवरदिगार आलम के लिए। ये फिकर के साथ अगर कुर्बानी की तो एक नया जज्बा पैदा होगा कि जिस तरीके से हमने अपनी खुशी को कुर्बान किया, अपने पैसे को कुर्बान किया अल्लाह की रजा और खुशनूदगी के लिए, और अल्लाह ने हमारी नियत को देखा, और नियत को देखने के बाद जैसे बादशाह एक हाथ रख देता है उसके बाद कहता है मुझसे ज्यादा इसके जरूरतमंद तुम हो, तुम ही इस्तेमाल करो, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब बंदे ने अल्लाह की रजा के लिए इन्ना सलाती व नुसुकी व महया व ममाती लिल्लाह रब्बिल आलमीन ला शरीक लह कह के कुर्बान किया, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शफकत का हाथ रख के फरमा दिया कि अब तुम में इससे ज्यादा मुस्तहक हो, लयनल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा, हमें ना तुम्हारे जानवर का गोश्त चाहिए, ना तुम्हारे जानवर का खून चाहिए, हमको तो तुम्हारा इखलास चाहिए। अब ये जानवर तुम खुद इस्तेमाल करो, सारा तुम इस्तेमाल कर लो, तीन हिस्से बना के इस्तेमाल कर लो, एक हिस्सा बनाकर इस्तेमाल कर लो, सारा गरीबों को दे दो, सारा रिश्तेदारों को दे दो, तीनों हिस्सों को तीनों को दे दो, या पूरा का पूरा अपने लिए रख लो, हमें इससे कोई सरोकार नहीं। तुमने हमारी मंशा पूरी कर दी, हमारी रजा और खुशनूदगी के लिए यह हुक्म पूरा कर दिया, और तुमको याद दिला दिया गया कि तुम्हारे बाबा जान की यह सुन्नत थी कि उन्होंने जिंदगी के हर मोड़ पर अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्मों के आगे अपने सर तस्लीम, अपने सर को खम कर दिया, और वहां पर अकली घोड़े नहीं दौड़ाए, हत्ता के बेटे की कुर्बानी का वक्त आया तो वहां पर भी नहीं पूछा कि ए परवरदिगार इसमें मेरा क्या कसूर, मेरे बच्चे का क्या कसूर, वहां पर कहा कि ए अल्लाह आप जो फरमाएंगे वही करूंगा, अपने लखते जिगर से भी सवाल कर लिया अल्लाह की रहमत को हासिल करने के लिए कि इन या बुनैया इन्नी अरा फिल मनामी अन्नी अज़बहुका फंज़ुर माज़ा तरा, ए मेरे लखते जिगर मैंने देखा है कि मैं तुम्हें ज़िबह कर रहा हूं, मुझे बतलाओ कि मैं क्या करूं, ये बड़ा मुश्किल मौका है फैसला करने का। तो वो कहते हैं या अबति फ़ाइल मातुबर, बेटा भी ऐसा जो इब्राहिम का बेटा है और मोहम्मद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हैं, वो फौरन कह गुजरते हैं या अभी भी नहीं कहा, जो अरबी जानते हैं वो जानते हैं कि या अभी कहने के अंदर थोड़ा सा फासला आता है, या अभी इफ़अल वहां पर कह दिया या अबति फ़ाइल कि ए बाबा जान आप कर गुजरिए, इंतजार न कीजिए, मेरी फिक्र मत कीजिए, सतजिदुनी इंशा अल्लाह मिनस साबिरीन, आप मुझे बेशक सब्र करने वालों में पाएंगे। तो मेरे अजीज दोस्तों भाइयों, अभी हम कुर्बानी के अमल से गुजरे तो मुनासिब मालूम हुआ कि अल्लाह ने जिन चीजों को मुसख़र किया है उन चीजों को इस्तेमाल करने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दुआएं बयान फरमाई हैं उनमें से एक दुआ का जिक्र कर दूं कि जब तुम किसी ताकतवर चीज पे बैठो तो तुम अपनी कुदरत का करिश्मा मत समझो, तुम फिरौन मत बन जाओ, तुम अल्लाह के सामने सरबज सुजूद हो और इस बात का एतराफ करो कि सुभानल्लज़ी सख़र लना हादा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन, कि ये चीजें अल्लाह ने मुसख़र की हमारे लिए, हम में ताकत नहीं थी। वह इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून, और अभी जो सफर दुनिया का सफर एक जगह से दूसरी जगह करके आए तो अब इसके बाद एक सफर तवील सफर है जिसके लिए हमको दोबारा तैयारी करनी। तो मेरे अजीज दोस्तों भाइयों, बहुत से अहबाब हैं कि जो अल्हम्दुलिल्लाह इस दुआ का सवारी पर एहतमाम करते हैं, और बहुत से अहबाब हैं कि वो गफलत के अंदर अल्लाह की नेमतों को इस्तेमाल करते हैं, हालांकि जबान मुसलसल चल रही है, इधर की उधर की, ईरान की, तुरान की, इधर की, अफगानिस्तान की, हर जगह की बातें हो रही है, लेकिन अगर एक सेकेंड रुक कर हम ये कह दें सुभानल्लज़ी सख़्खर लना हादा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन वइन्ना इला
मुनकरिबून हमारा सफर इबादत में शुमार कर लिया। अब रास्ते में जो बातें हो रही है, अल्लाह ने कहा कि मेरे बंदे ने मेरे महबूब के तरीके को अपना लिया, अब हम इतने इससे खुश हो गए कि पूरा सफर इबादत शुमार कर देते, हम इस नेकी को जाया कर देते। छोटी सी नेकी, एक लम्हा तवज्जो का, एक लम्हा पढ़ने का। और हम कितने लोग हैं मस्जिद आते हैं उसके बावजूद हम इस दुआ का एहतमाम नहीं करते, हम कोई खैर का काम करने के लिए सवारी में सवार होकर जाते हैं हम इस दुआ का एहतमाम नहीं करते। तो इंशाअल्लाह हम अपनी जो हमने कुर्बानी के मौके पे अल्लाह के सामने एतराफ़ किया है कि इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाही रब्बिल आलमीन, कि मेरा नमाज, मेरा रोज़ा, मेरी कुर्बानी, मेरा जीना, मेरा मरना सब अल्लाह के लिए है, तो इसका एहतमाम हम करें कि हमारी ज़िंदगी इसकी अक्कास बन जाए, हमारी ज़िंदगी इसका चलता फिरता नमूना बन जाए, तो इसका हम एहतमाम करें कि सुभानल्लज़ी सख़्ख़रा लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। यहां पर मैंने कुरान करीम से ये इश्काल भी दूर कर दिया कि आप ये समझें कि ये तो दुआ सवारी थी चौपायों की, उस वक्त की है। कुरान में अल्लाह रब्बुल आलमीन सराहत के साथ फरमा दिया कि क़यामत तक जितनी चीज़ें पैदा होती रहेंगी सवारी की गर्ज से, उन तमाम चीज़ों को अल्लाह ही पैदा करवाएगा, तो उसके लिए भी ये दुआ है। والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون, तुम पैदा नहीं कर रहे हो, तुम इसकी ईजाद नहीं कर रहे हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहे हैं कि तुम जो मौजूदा जमाने में लोग हो, इस जमाने के अंदर तुम इस हकीकत को नहीं समझ सकते कि जो अगले जमाने में वजूद में आने वाली है, ويخلق ما لا تعلمون, उसको भी अल्लाह पैदा करने वाले, उसको भी अल्लाह बनाने वाले। ये तो सफ़र जो रोज़मर्रा हम करते हैं, यहाँ से लालू खेत चले गए, यहाँ से टावर चले गए, यहाँ से गुलशन चले गए, यहाँ से अजीज़ाबाद चले गए, मुख्तलिफ जगहों पे जहांगीर रोड चले गए, उसके लिए ये दुआ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा सफ़र जो तवील होता है उसके लिए भी दुआएं सिखलाई, ऐसी अजीब गरीब दुआ सिखलाई कि आप हैरान रह जाएंगे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कि इस दुआ को अगर हम याद कर लें तो हमारे कितने फवायद हमको मिल सकते हैं इसका तसव्वुर नहीं किया जा सकता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब एक शहर से दूसरे शहर की तरफ, एक गांव से दूसरे गांव की तरफ, एक मुल्क से दूसरे मुल्क की तरफ सफर फरमाते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल ये होता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले फरमाते अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, तीन दफा तकबीर कहते, अल्लाह की बड़ाई बयान करते, उसके बाद दुआ फरमाते अल्लाहुम्मा अंतस साहिब। हदीस में मुख्तलिफ अंदाज से मुख्तलिफ दुआएं आई हैं, तो उसमें से एक अंदाज में आपके सामने बयान कर रहा हूं, अल्लाहुम्मा अंतस साहिब फिस सफर। अब इंसान सफर के अंदर होता है तो इसके अंदर उसको एक अपने रफीक की जरूरत होती है, अपने दोस्त की जरूरत होती है, अपने साथी की जरूरत होती है जो उसके लिए मुआविन और मददगार हो। तो सफर के आगाज के वक्त ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ सिखलाई अल्लाहुम्मा अंतस साहिब फिस सफर, ए अल्लाह आप मेरे साथी बन जाइए सफर के अंदर। अब एक वाकया है, अजीब गरीब वाकया है, आदमी हैरान रह जाता है कि अल्लाह कभी कभी ऐसे वाकयात भी रूनुमा फरमा देते हैं 100 साल के अंदर 50 साल के अंदर जिससे अल्लाह की कुदरत का आंखों से नजारा कर लिया जाता है। एक शख्स था सफर पे जा रहा था, सफर पे जा रहा था तो उसका छोटा बच्चा था और उसकी अहलिया थी। अब वो जाने लगा तो उसने जो है अहलिया ने कहा कि आप इस बच्चे को किसके पास छोड़े जा रहे हैं, इतना लंबा सफर है, पहले जमाने में 6-6 महीने और 7 साल का सफर हुआ करता था। तो अब उनने कहा कि मैं जो है इस बच्चे को उस जात के हवाले करके जा रहा हूं कि जिसके पास अमानतें जाए नहीं होती। यह हदीस के अल्फाज जिसका तर्जुमा मैंने किया। वो शख्स चला गया, वापस आया काफी अरसे बाद तो उसने पूछा कि ये घर के अंदर, तो कहने लगे वो खातून जो थी उनका इंतकाल हो गया। वो बच्चा, कहने लगे वो बच्चा भी पता नहीं कहाँ चला गया। अब लोगों से मालूम किया कब्रिस्तान कहाँ है, तो कब्रिस्तान ढूंढते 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 वहां पहुंचे तो अब देखा कि वहां पर कब्र है उनके एरिया की, वहां उन्होंने फातिहा पढ़ी, काफी देर तक बैठे रहे और फिर जाने लगे तो शाम के वक्त एक रोशनी फूटने लगी,
तो उनको हैरत हुई कि ये रोशनी कैसी है। जस्तजू के लिए बाहर गए तो क्या देखते हैं कि वही कब्र जो उनकी अहलिया की वो खुली हुई है और अहलिया बैठी हुई है और बच्चा उनके सामने खेल रहा है। तो उनको ताज्जुब हुआ कि ये क्या माजरा है। उन्होंने सवाल किया कि ये माजरा क्या है। कहने लगे कि देखो तुम जो है इस बच्चे को अल्लाह के हवाले कर गए थे तो अल्लाह ने इसकी हिफाजत ऐसी की कि इसके लिए मैंने इस गिजा का इंतजाम, मेरी सोहबत का इंतजाम इसके लिए कर दिया। अब ये बच्चा तुम अपनी अमानत ले लो जो अल्लाह के हवाले करके गए थे। अगर तुम मुझे भी अल्लाह के हवाले कर जाते तो मैं भी तुमको मिल जाती। अब ये वाकया ऐसा अजीब गरीब है और मुशाहिदा किया हुआ लोगों का वाकया है। तो मेरे अजीज दोस्तों, जब आदमी कहता है अल्लाहुम्म अंत साहिबु फिस सफर, ए अल्लाह आप हमारे साथी हैं सफर में, तो सफर की परेशानियों की जिम्मेदारी अल्लाह के हवाले हो गई। अब दूसरी परेशानी क्या होती है? दूसरी परेशानी थी घर बार की। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के रसूल ने वो अल्फाज फरमा दिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते हैं कि अल्लाह की रहमत कितनी वसी और उसको कितनी वसात से हासिल करने के क्या अल्फाज हैं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सिखला दिया वल खलीफतु फिल अहली वल माल, ए अल्लाह आप मेरे सफर के भी साथी हैं और मेरे घर बार के बीवी बच्चों के भी आप हिफाजत करने वाले मुहाफिज हैं। तो गोया के अल्लाह रब्बुल आलमीन को अपने सफर का भी जिम्मेदार बना दिया और अपने घर का भी जिम्मेदार बना दिया। तो जब कोई चीज अल्लाह की जिम्मेदारी में चली जाए, कोई माई का लाल ऐसा नहीं है जो अल्लाह की जिम्मेदारी से छीन के दिखाए। ये इतनी अजीम दुआ है। अब हम जो है इस दुआ को याद ही नहीं करते, हम इस दुआ पर अमल ही नहीं करते, हालांकि बहुत प्यारी दुआ है। اللهم انت صاحب في السفر کہ اے اللہ آپ سفر میں ہمارے ساتھی ہیں، والخلیفۃ فی الاہل اور میرے گھر بار کے آپ جو ہے محافظ ہیں، میرے پیچھے ان کا خیال رکھنے والے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد کیا دعا ہو رہی ہے؟ اللهم حبن علینا سفرنا هذا، کہ اے اللہ اس سفر کو ہمارے لیے آسان فرما دیجیے۔ وَطْفِ عَنَّا بُعْدَهُ اور آپ اس سفر کو ایسا کر دیئے کہ ہم کو اس کی مسافت کی لمبائی کا اندازہ ہی نہ ہو۔ ہم بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے انسان چل رہا ہے، اتنے میں دیکھا گھر آ گیا، ارے ابھی تو نکلے تھے، پتہ بھی چلا گھر آ گیا۔ یہ تو بعض دفعہ بے خیالی میں ہوتا ہے، اور بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین مسافت کو سمیٹ دیتے ہیں۔ اور صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کے ساتھ ایسا بارہا ہوا، اللہ والوں کے ساتھ ایسا بارہا ہوا کہ مسافت کو اللہ نے سمیٹ دیا۔ جیسے کہ حدیث میں آتا ہے ایک شخص نافرمان تھا، اس نے اللہ کی نافرمانی کی، 99 قتل کیے، پھر 100 قتل کر دیے۔ اس کے بعد ایک اللہ والے سے ملاقات ہوئی جو عالم بھی تھا، حکیم بھی تھا، حکمت والا بھی تھا۔ تو اس سے اس نے سوال کیا تو اس نے کہا تمہاری توبہ قبول ہو سکتی ہے، اور تم ایسا کرو کہ تمہاری جس صحبت میں رہتے ہو وہ صحبت اچھی نہیں ہے، فلاں بستی میں چلے جاؤ، وہاں اچھے لوگ۔ تو اب وہ سفر کرنے لگا اچھے لوگوں کی طرف، اتنے میں اس کی موت کا وقت قریب آ گیا۔ تو اس نے کوشش کی، کوشش کرنے کے لیے اس نے جست ماری تاکہ وہ جو ہے اس بستی کے قریب ہو جائے جس بستی کے اندر نیک لوگ رہتے، لیکن ظاہری سبب کے اندر تو وہ قریب نہیں ہو سکتا تھا۔ روایات میں آتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے جب فیصلہ فرمایا ہے تو جو زمین گندے لوگوں کی بستی کے قریب تھی اس سے فرمایا تباعدی، دور ہو جاؤ، اس کی وسعت کو بڑھا دیا، اس کے فاصلے کو بڑھا دیا۔ اور جو بستی اللہ والوں کی ایک بستی تھی، اللہ نے حکم فرمایا وَتَقَارَبِ، تم جو ہے اللہ والوں کی بستی کے قریب ہو جاؤ۔ جب فرشتے ناپنے کے لیے آئے تو اللہ والوں کی بستی کے قریب تھا، لہذا اس کا اعمال نامہ جو ہے اللہ والوں والا ہو گیا، اس نے سچی توبہ کر لی۔ اب بہت سے لوگ ہوتے ہیں کہ مولوی صاحب آپ یہ قصہ کیوں سناتے ہیں، اس کے نتیجے میں لوگ بڑے جری ہو جاتے ہیں۔ بھائی اللہ کی رحمت سے نا امید مت ہو، یہ قصے کا مطلب یہ، اس قصے کا یہ مطلب نہیں کہ خوب بدماشی کرو، خوب چوری چکاری کرو، خوب لوٹو، خوب قتل کرو، خوب آدمی کرو، توبہ کر لیں گے، توبہ کی توفیق کون دے گا؟ اور کتنے لوگ ایسے ہیں جو اس امید پہ گناہ کرتے رہتے ہیں، توبہ کر لیں گے، توبہ کر لیں گے، توبہ کر لیں گے، لیکن اس کو توبہ کی توفیق نہیں ملتی، ایک دم لگام گھسیٹ دی جاتی، اور وہ اس وقت کہہ رہا ہوتا ہے کہ اے اللہ مجھے سب سمجھ میں آ گیا، فَلَوْ أَنَّ لَنَا كَرَّةً فَنَكُونَ مِنَ الْمُحْسِنِينَ، قرآن نے ذکر کیا۔
कि ए अल्लाह एक दफा वापस भेज दीजिए, अब मुझे सब समझ में आ गया, अब नेक बन के गुजरूंगा, नेक बन के जिंदगी गुजार। अल्लाह फरमाएंगे दोबारा लौटना नहीं, ये अल्लाह का कानून नहीं। तो अल्लाह की रहमत जब जोश में आती है तो उस रहमत को हासिल करना मजीद आसान हो जाता है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ सिखलाई, अल्लाहुम्मा अंत साहिब फिस सफर वल खलीफतु फिल अहल, अल्लाहुम्मा हफिन अलैना सफरना हादा वत्वि अन्ना बुदहू, ए अल्लाह उसके बौद को कम कर दीजिए, लपेट दीजिए। दूसरी दुआ सफर से मुताल्लिक, इसके अंदर इजाफा है, उसमें यह आता है अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन वअथा'इस सफर, कि ए परवरदिगार सफर की मुशक्कतों से मैं आपकी पनाह में आता हूं। वह कआबतिल मंजर, और बुरे मंजर कि कोई बुरा वाकया रूनुमा हो जाए, कोई हादसा रूनुमा हो जाए, उससे मैं आपकी पनाह में आता हूं। वह सूइल मुनकलब फिल अहली वल माल वल के ए पर वल वलद, कि ए परवरदिगार मैं इससे पनाह मांगता हूं, आपकी पनाह में आना चाहता हूं कि मैं जब वापस पहुंचूं तो मेरे वापस पहुंचने पे पूरे हालात बदल जाएं, कि अच्छे हालात बुरे हो जाएं और मैं परेशान हो जाऊं, इससे मैं आपकी पनाह चाहता हूं। तो अब आप देखिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ सिखलाई, और दुआ सिखलाने के बाद पूरे हमारे हाल इस्तकबाल सबको महफूज कर दिया, हाल को भी महफूज कर दिया, हमारे इस्तकबाल को भी महफूज कर दिया, हमको ये बतला दिया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत को हासिल करने के लिए तुम ये क्यों कहते हो कि ए अल्लाह मुझे आखिरत में नेमत चाहिए। अल्लाह तो दुनिया के भी मालिक है, अल्लाह आखिरत के भी मालिक है, अल्लाह हशर के भी मालिक है, अल्लाह तो मालिकी उम्मीदीन है कि जिस दिन अल्लाह सजा लगाएंगे लिमनिल मुल्कुल यौम, आज बादशाहत किसकी है, तो कोई जवाब देने वाला नहीं होगा। अल्लाह ताला खुद फरमाएंगे लिल्लाहिल वाहिदिल कहार, आज बादशाहत एक यकता अल्लाह की, जो बड़ी कुदरत वाला है, बड़े गलबे वाला है, बड़ी ताकत वाला है। तो मेरे अजीज दोस्तों भाइयों, जब अव्वल अल्लाह, आखिर अल्लाह, जब जाहिर अल्लाह, जब बातिन अल्लाह, जब अल्लाह ही के हुक्म से सब कुछ होता है, मा तस्कुतु मिन वरकतिन इल्ला यालमुहा वला हब्बतिन फी ज़ुलमातिल अर्दी वला रब्बिन वला याबिसिन इल्ला फी किताबिन मुबीन, जब सब कुछ होना ही अल्लाह के हुक्म से है तो क्यों ना हम अल्लाह के हो जाए और अल्लाह को अपना बना लें, और अल्लाह रब्बुल आलमीन पे कुर्बान जाइए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन साल में मुख्तलिफ मौके पर ऐसे मौके अता फरमाते हैं कि जिन मौके पे अल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बानी बतला चुके हैं कि इन मौके पे मेरी रहमत ठाटे मारते हुए समंदर के माने होगी, मेरी रहमत मूसलाधार बारिश के माने होगी, बल्कि उससे भी ज्यादा। ये मौके है कि इस वक्त तुम मुझसे रहमत की दरख्वास्त करो, मैं जरूर अता करूंगा। तो जिन लोगों ने अय्याम आशर दिल हज्जा अच्छे गुजार दिए वो मुबारकबाद के मुस्तहिक, और जिन्होंने बुरे गुजार दिए अगर उनमें भी नदामत पैदा हो गई तो अल्लाह की जात से बईद नहीं है कि दरवाजा बंद होने से पहले पहले कोई फरियादी फरियाद करे और अल्लाह की रहमत का दरवाजा ना खुल जाए। अभी तो थोड़ा ही वक्त हुआ है, नदामत और शर्मिंदगी के आंसू बहाकर अल्लाह से दरख्वास्त कर दी कि ए अल्लाह रहमत के मकान में आपने उन लोगों को ले लिया जिन्होंने होश और बेदारी के अंदर आपकी रजा और खुशनूदगी के अमाल किए, ए परवरदिगार आलम अब मेरे हाथ में कुछ नहीं है, मुझ पर रहम फरमा दीजिए। तो अगर बादशाह के सामने भी कोई गिड़गिड़ाता है तो उसको अपनी रहमत का मंजर पेश करने के लिए कहता जा मैंने तुझे माफ किया बच्चा। तो इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने आजी कर लीजिए तो अल्लाह कहेंगे जा मेरे बंदे तू भी आ जा। जैसे हदीस में आता है कि एक जन्नती जिसके लिए फैसला होगा जन्नत में जाने का, लेकिन काफी मुशक्कतों के बाद, काफी मुशक्कतों के बाद उसने गुनाह बहुत किए होंगे, तो वो जन्नती जो है जो आखिरी मौके के ऊपर होगा वो अल्लाह से फरियाद करेगा ए अल्लाह ए अल्लाह ए अल्लाह, तो काफी अरसे बाद जवाब आएगा बोलो क्या बात है मेरे बंदे, तो वो कहेगा कि ए अल्लाह मैं इतना जल गया हूं, इतना अजाब पा गया हूं कि अब मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा, मुझे कुछ देर जहन्नम से निकाल के उसके किनारे पे बिठा दीजिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी कुदरत से उसको किनारे पे बिठा देंगे।
अब थोड़ी देर बाद वो कहेगा कि ए अल्लाह इसकी लपेटें आ रही हैं और जन्नत का मंजर तो नजर ही नहीं आ रहा, तो ए अल्लाह कम से कम इससे थोड़ा दूर कर दीजिए मुझे। अल्लाह हुक्म फरमाएंगे चलो थोड़े दूर हो जाओ। फिर एक रहमत का दरख्त नजर आएगा तो वो कहेगा अल्लाह इस दरख्त के करीब पहुंचा दिए छाऊ के अंदर। इस तरह करते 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 अल्लाह से दरख्वास्त करके वो जन्नत में चला जाएगा। उसके बाद अल्लाह से कहेगा ए परवरदिगार जन्नत में दाखिल होने के बाद महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था कि कोई बाहर नहीं निकलता, इसमें छोड़ दीजिए। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन तबस्सुम फरमाएंगे। ये तबस्सुम देखिए, अल्लाह के लिए अगर हाथ कहा जाता है, अल्लाह के लिए अगर तबस्सुम कहा जाता है, ये इंसानों के अंदाज का नहीं है। ये जैसे अल्लाह की शान, ये इंसानों को समझाने के लिए, जैसे बच्चे को समझाने के लिए कहते हैं फला औरत जानते हो वो तुम्हारी खाला है, खाला कौन होती है, वो जो तुम्हारी अम्मी की बहन होती है, अम्मी की तरह समझो। तो बच्चों को समझाने में छोटी छोटी मिसालों से समझाया जाता है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की कुदरत को, अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात को समझाने के लिए अल्लाह की आफाकी जो दलायल है उन दलायल के जरिए समझाया जाता है। अल्लाह की रहमत यह है, अल्लाह की कुदरत यह है, अल्लाह ने रहमत का हाथ रख दिया, अल्लाह ने तवस्सुम फरमाया। तो इससे किसी को गलत फहमी में मुब्तला नहीं होना चाहिए कि अल्लाह के लिए हाथ साबित किया जा रहा है, अल्लाह के लिए तवस्सुम साबित किया जा रहा है। ये जहन से निकाल लीजिए। इस्लाह के लिए खास तौर से कहा, आजकल रोशन ख्याल बीमार मौलवियों की चीजें ढूंढते रहते हैं, कोई ऐसी चीज मिल जाए जिसकी बुनियाद पर उनके लिए कुफर का फतवा लगा दिया जाए कि मौलवी साहब ने जो ना देखो अल्लाह के लिए जिस्म साबित कर तबस्सुम कह दिया, अल्लाह का हाथ साबित कर दिया। ये उनके अपने दिमाग का फुतूर है। उन लोगों से भी मेरी दरख्वास्त है कि अभी भी रहमत का दरवाजा खुला हुआ है, तौबा कर लो। उलमा से ताल्लुक तुड़वाने के बजाय इस वक्त एक साजिश यह भी तैयार की गई है। याद रखिएगा, जब जंग होती है तो जंग से मैदानों में नहीं लड़ी जाती बल्कि नजरियाती जंग भी होती है और मामलात की जंग भी होती है, इक्तसादियात की भी जंग होती है, मईशत की भी जंग होती है, माशरत की भी जंग होती है और फलसफे की भी जंग होती है। तो इस वक्त यूं समझिए जो चार तरफ से जंग मुसल्लत की गई है, उस जंग का एक हिस्सा यह है कि उलमा के चेहरे पे इतनी कालिक मल दो कि उनकी बात कोई सुने नहीं, ताकि आवाम को फिर बहलाना फुसलाना और भटकाना आसान हो जाए। लेकिन अल्लाह की जात से उम्मीद है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन को अपनी उम्मत से, अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से प्यार है और अल्लाह रब्बुल आलमीन के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस उम्मत के लिए बहुत मांगा है। तो वो उलमा के चेहरे पे कालिक बनने के बजाय खुद गरकाब हो जाएंगे, जैसे फिरौन गरकाब हो गया, जैसे हामान गरकाब हो गया, जिस तरह शद्दाद गरकाब हो गया, इसी तरीके से ये भी तहस नहस हो जाएंगे। लेकिन मैं आपको एक बात अर्ज कर दूं कि मीडिया के जरिए से, ज़राए इब्लाग के जरिए से ये कोशिश की जा रही है कि दीनी हलके को इतना गैर मोतबर कर दिया जाए कि उसकी बात जो खुद उनके फायदे की हो वो बात भी सुनने के लिए कोई तैयार हो। तो इतने भोले ना बन जाइए कि आपके ईमान का भी सौदा हो जाए, आपकी नेकियों का भी सौदा हो जाए, आपके इफ्फत और पाकदामनी का भी सौदा हो जाए, आपके बाल बच्चों को अल्लाह ना करे बेटियों को इफ्फत और पाकदामनी के लाले पड़ जाएं, ऐसे वक्त से डरिए। और इस बात का एहतमाम कीजिए कि दीन से आपका ताल्लुक जिंदा हो। कुर्बानी का पैगाम भी यही है और आज जुमे का पैगाम भी यही, इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, मेरा जीना मेरा मरना मेरी नमाज मेरी कुर्बानी सब अल्लाह के लिए। और एक बात और अर्ज कर दूं, आजकल एक जुमला बहुत चल रहा है, ये मौलवी क्या दीन के ठेकेदार, ये मौलवी क्या दीन के ठेकेदार, ये जुमला बहुत चल रहा है और आम लोग इसको बोले चले जा रहे हैं। आप मुझे एक सवाल का जवाब दीजिए कि अगर एक आदमी एक तवील अरसा गुजारता है मेडिकल साइंस के अंदर और फिर उसके बाद किसी गैर आदमी को हक नहीं है कि वो किसी इंसान का इलाज करे, बल्कि वही शख्स इलाज कर सकता है जिसने मेडिकल साइंस पढ़ी है, तो उस वक्त ये क्यों नहीं कहा जाता कि डॉक्टर क्या जान के ठेकेदार हो गए, डॉक्टर क्या सेहत के ठेकेदार हो गए? जी हां, वो ठेकेदार हो गए क्योंकि उन्होंने अपने लिए वो लाइन इख्तियार की। तो इसी तरीके से उलमा ने अपनी पूरी जिंदगियां लगा दी, जी हां वो ठेकेदार हैं।
उनके जिम्मे ये ठेका अल्लाह ने लगाया, उनके जिम्मे ये ठेका अल्लाह के रसूल ने लगाया, वो ठेकेदार हैं। और हमको ये कहते हुए कोई शर्मिंदगी नहीं हो रही, ये कोई तकब्बुर की बात नहीं है। बाज मौके पर इल्म को जाहिर करना वक्त की जरूरत होती, और अगर जाहिर न किया जाए तो फितना और फसाद होता है। तो लिहाजा ये जो रोज रोज जुमले नए नए फेंके जा रहे हैं, उलमा ठेकेदार हो गए, मदारिस ठेकेदार हो गए, जी ठेकेदार, आप दुनिया में पड़े रहे, आप दुनिया के कमाने में लगे रहे, ये लोग अपने घर बार को छोड़कर, अपने रिश्तेदार आइज़ा को छोड़कर, अपने आराम को छोड़कर, टूटी हुई धिपाइयों पर, टूटी हुई चटाइयों पर बैठकर का अल्लाह का रसूल पढ़ते रहे। जब का अल्लाह का रसूल पढ़ते रहे और उन्हें कुरान की हकीकत को पाया, उन्हें 1400 साल की तशरीहात को पाया, उन्हें कुरान की हकीकत और मानी और मतालिब को पाया, उन्हें अहादीस को पाया, आप कुल हुवल्लाह वहद नहीं पढ़ सकते, आप सूरह इखलास नहीं पढ़ सकते, आप किस मुंह से तशरीह करने बैठेंगे, आप सना नहीं पढ़ सकते, आप औज़ु बिल्लाह नहीं पढ़ सकते। हाँ, हम ये ठेकेदारी आपको देने के लिए तैयार है, लेकिन शर्त यह है, आइए उसी तरीके से जिस तरीके से मेडिकल का एक स्टूडेंट मेडिकल की तालीम हासिल करता है, हाउस जॉब करता है, आपको हम दावत देते हैं, आइए आप मदरसे में दाखिला लीजिए, आप पढ़िए और पढ़ने के बाद आप ठेकेदार बन जाइए, हम आपके सर पर ताज रखने के लिए तैयार। बदकिस्मती है, कहते फला मौलवी ने यह कर लिया, फला ने यह कर लिया, फला ने यह कर लिया। भाई मुझे बतलाइए, किसान का बेटा पढ़ने आ रहा है, जोलाहे का बेटा पढ़ने आ रहा है, कमजोर तबके का बेटा पढ़ने आ रहा है, अगर उससे गलती हो रही है उसकी कमजोरी की वजह से हो रही है। आप जो सरमाएदार थे, आप जो इज्जतदार थे, जो खानदान वाले थे, आपने अपनी औलादे क्यों नहीं भेजी? अगर आप अपनी औलादे अल्लाह के दीन के लिए वक्फ करते तो आपका सर बुलंद होता, आप ठेकेदार होते, आपने ये दौलत खुद अपने हाथ से हवाले की। तो लिहाजा जो दीन का काम कर रहे हैं उनके बारे में अगर कोई कहता है कि क्या वो ठेकेदार है, जी हां वो ठेकेदार है, क्यों ना उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी वक्फ कर दी। ये आज का पैगाम है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको अपने दीन की कदर करने की तौफीक अता फरमाए। एक बात जो शदीद तकलीफ से कहनी पड़ती है कि अजान जुमा के साथ लोग कारोबार कर रहे होते, हालांकि अजान जुमा के बाद कारोबार करना मकरूह तहरीमी है। तो आप अपने बच्चों को हलाल लुकमा देने के लिए हराम तरीका इख्तियार करने गलत है। लिहाजा तमाम मुसलमान भाई जो जुमा